You have given some equations and you have to simplify these equations. How will you do this? So we will apply some Bodmer's rule here also. This is given curly braces and this is small braces. So first we will solve this curly braces and small braces. So 5 tries as it is minus and curly braces then 3. First solve this bracket. X minus 8. So we cannot subtract this. This is the variable and this is number. In the local subtract, nahi kar sakte. First, kya karo? Minus ko andar multiply karo. The minus ko plus se multiply karte ho. Minus plus, minus and write x. Then multiply minus with minus plus and 8. So this bracket has been opened. Now solve this. Always remember, हम लोग number को number से add करते हैं या subtract करते हैं और variable को variable से like term से. We cannot add 3 minus x or x plus 8, okay? Only number को number से करो. So first check the sign. This is plus. So 8 plus 3 कितना होता है? 11. Write 11 and then minus x. Then multiply the minus 5. Minus plus minus. Minus minus क्या होता है? Plus. क्या करना है प्लस का है ये माइनस का है तो अपोजिट साइन है अपोजिट साइन ऑलवेज डू सब्ट्रैक्शन सो 11 माइनस 5 कितना होता है 6 तो राइट 6 एंड दिस इज द ग्रेटर डिजिट तो वी विल राइट हियर माइनस 6 एंड देन राइट प्लस x दैट इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर ए इसको हम राइट से लिख सकते हैं प्लस वाले पहले लिख दो x एंड देन माइनस वाले लिख दो x माइनस 6 दैट इज द आंसर सॉल्यूशन ऑफ द Now look at this question B. इसको भी same process solve करेंगे. First write 15 minus bracket 3 plus 5. Multiply sign minus plus minus x minus minus plus 7. Then curly braces and big braces, big bracket. ठीक है? Now solve this one. 15 minus bracket 3 plus. अब इसको solve करना है. कितना आएगा फर्स्ट ब्रैकेट सेम वैल्यू है प्लस है तो ऐड कर दो कितना आएगा 12 माइनस एक्स एंड दैट इज नाउ सॉल्व रिमूव दिस ब्रैकेट कर्ली ब्रेसेस 3 प्लस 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 3 प्लस 12 प्लस माइनस माइनस एक्स क्या आ गया देखो 15 माइनस 3 प्लस 12 कितना होता है 15 15 माइनस एक्स सो देखो इसको ब्रैकेट ओपन करो 15 माइनस प्लस माइनस 15 एंड माइनस माइनस प्लस एक्स सो देखो प्लस का 15 है माइनस का 15 है कट जाता है ठीक है ना 15 माइनस 15 कितना होता है 0 होता है सो ये भी गॉट 0 एंड रिमेनिंग इज एक्स तो दैट इज That is the answer for question number B, X. Now look at the C question. 7P as it is minus 3P as it is 4P. इसको solve करो. 5P minus 2P. I already told you that we only add or subtract like terms. So like terms किसे बोलते हैं? If variable is same, तो उसे क्या बोलेंगे हम? Like terms. तो here is P, here is P. उन्हें देखो p है हम इसको ऐड एंड सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं तो 5p minus 2p कितना होता है 3p क्या आएगा आंसर 3p 7p minus 3p इसको सॉल्व करो दोनों p है तो वी कैन सब्ट्रैक्ट दिस तो 4 minus 3 1 तो ये आएगा सिर्फ p कितना आएगा p नाउ सॉल्व दिस 3p minus p 2p कितना आएगा 2p और 7p minus 2p कितना होगा 5p so that is the answer of question number C copy this now we'll understand question number D now look at the question number D here 3a minus big bracket a plus b
minus curly braces a plus b plus c minus small braces small bracket a plus b plus c plus d small bracket curly braces and big bracket. So how will you solve this? First solve this small bracket. 3a as it is minus a plus b as it is minus a plus b plus c as it is. Now look at, we cannot add this. देखो यहाँ पे like term कुछ नहीं है. Here is a, here is b, here is c and d. तो कोई भी same नहीं है. चारों क्या है? Different है. So we cannot add this. So what we will do? We will multiply this minus with this bracket. So minus को plus से करो क्या आएगा? Minus always. Minus a. माइनस बी माइनस को प्लस से करो माइनस सी माइनस प्लस माइनस डी ओके कर्ली ब्रेसेस तो वी हैव बीन रिमूव दिस स्मॉल ब्रैकेट नाउ थ्री एज इट इज माइनस ए प्लस बी माइनस कर्ली ब्रेसेस सॉल्व अब इसको सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पे देखो ए है यहाँ पर भी ए है तो अगर वेरिएबल क्या है सेम है क्या है सेम और विद सेम कोफिशिएंट यहाँ भी वन है यहाँ भी वन है सो क्या करेंगे a माइनस ए कितना होता है जीरो इसको काट दो ठीक है ये b प्लस का है b माइनस का इसको भी काट दो ये c प्लस का है c माइनस का काट दो क्या बचा c माइनस d तो राइट हियर माइनस d ओके अब साइन का मल्टीप्लाई करो a प्लस b माइनस माइनस होता है प्लस फिर d अब नाउ वी कैन नॉट ऐड दिस बिकॉज़ यहां पे सब वैल्यू सेम है तो 3a माइनस का मल्टीप्लाई करो माइनस a माइनस प्लस माइनस b माइनस प्लस माइनस b 3a माइनस a कितना होता है 2a क्या होता है 2a और माइनस b माइनस c एज इट इज सो दैट इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर b अंडरस्टैंड दिस इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर b नाउ यू अंडरस्टैंड क्वेश्चन नंबर e Question number E. 4a minus 6a curly braces 8a minus 6b minus 4a minus 4b. Small bracket curly braces. Understand this question. First solve small bracket. 4a minus bracket 6a minus curly braces 8a minus. Same like terms to add here bracket. 6b of minus 4b. So 6b minus 4b kitna hoga 2b. Kya hoga? Or minus 4a as it is bracket close. Again minus on the multiply करो minus plus minus 2b minus minus plus 4a कर लिए जैसे mid bracket यहाँ से अपना अभी small bracket हट गया है ठीक है अब यहाँ पे solve करो इसको थोड़ा this is a this is a दोनों क्या like term है so we will add this is plus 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 ही होता है 8a plus 4a हो जाएगा 12a कितना हो जाएगा 12a माइनस टू बी ना इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो माइनस को माइनस प्लस माइनस ट्वेल्व ए माइनस माइनस प्लस टू बी यहां पे देखो ए और ए लाइक टर्म है इसको सॉल्व करो थोड़ा कितना आएगा प्लस माइनस क्या होता है माइनस ट्वेल्व में सिक्स जाएगा कितना सिक्स बचेगा और दिस इज ग्रेटर डिजिट यहाँ आएगा माइनस सिक्स से कितना आएगा माइनस सिक्स ए प्लस टू बी अब इसको माइनस होता है मल्टीप्लाई करो क्या आएगा फोर ए माइनस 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 प्लस सिक्स ए प्लस टू बी अगर ये दोनों लाइक है इन दोनों को ऐड करो सिक्स प्लस फोर टेन टेन ए प्लस टू बी सो दिस इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर ई नाउ वी विल सॉल्व क्वेश्चन नंबर एफ Copy this.
फर्स्ट क्या करो, ब्रैकेट में कुछ सॉल्व हो रहा है तो सॉल्व करो, x y as it is plus सब में से ब्रैकेट हटा दो, यहां कुछ सॉल्व हो रहा है क्या? सब अनलाइक है, देखो x y यहां पे कहीं पे नहीं है, x कहीं पे नहीं है, x cube भी कहीं पे नहीं है और 5 सिर्फ नंबर भी कहीं पे नहीं है, तो ऑल आर द अनलाइक, तो प्लस को अंदर मल्टीप्लाई करो, प्लस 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 ही होगा x y, प्लस माइनस माइनस 4x cube, प्लस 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 3x और प्लस माइनस माइनस 5, ओके? नाउ इस माइनस को भी अंदर मल्टीप्लाई करो, माइनस माइनस क्या जाएगा? प्लस 3x स्क्वायर माइनस माइनस प्लस 4, इधर भी माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करो, माइनस प्लस माइनस x y, माइनस प्लस माइनस x cube, माइनस माइनस प्लस 4, अभी सभी को सॉल्व करना है, जो लाइक टर्म है उनको साथ में लिख दो, यहाँ पे x y है, यहाँ पे x y है, तो पहले तो x y प्लस x y, देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये x y ये 2 x y, कितना हो जाएगा 2 x y, और कहाँ पे x y है देखो, ये भी x y, तो लिखो माइनस x y, माइनस है तो माइनस लिख दो, फिर x cube कहाँ पे देखो, तो यहाँ पे x cube है माइनस 4 x cube, और एक यहाँ पे माइनस x cube, इन दोनों को लाइक टर्म से साथ में लिख दो, यहाँ पे 3x है और कहीं पे x है नहीं है, तो प्लस 3x एज इट इज, यहाँ पे माइनस 5 है, यहाँ पे प्लस 4, दोनों को साथ में लिख दो, x स्क्वायर ये x का अकेला बचा है, इसका अकेला लिख दो, अब क्या आएगा देखो, सॉल्व करो, 2xy माइनस xy कितना आएगा, सिर्फ xy, माइनस माइनस क्या होता है प्लस, तो 4 और 1 कितना देगा 5, साइन माइनस का आता है 5 x क्यूब प्लस 3x, ये होता है देखो माइनस प्लस माइनस, तो 5 माइनस 4 हो जाएगा कितना हो जाएगा माइनस का 1 और प्लस 3x स्क्वायर, अब इसको पावर के अकॉर्डिंग चेक कर दो, व्हिच इज ग्रेटर पावर, दिस इज क्यूब, इसको पहले लिखो माइनस 5 x क्यूब, क्यूब के बाद क्या था स्क्वायर, तो स्क्वायर को बाद में लिखो, अब लिखो ये एक्स वाई, देन प्लस 3x, सो दैट इज द